दोस्तों, मौसम में बदलाव के कारण अक्सर हमें कफ, सर्दी, खांसी, गले में दर्द और सर दर्द जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। कई बार यह समस्या जल्दी ठीक हो जाती है तो कई बार लंबे समय तक यह हमारा पीछा नहीं छोड़ती। आइए जानते हैं कुछ आसान घरेलू नुस्खे जिनकी मदद से सर्दी, खांसी और कफ की समस्या को केवल एक दिन में ही पूरी तरह खत्म किया जा सकता है। तुलसी का इस्तेमाल आयुर्वेद में कई बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता आ रहा है। दिल और पेट से संबंधित बीमारियों के साथ साथ यह सर्दी, खांसी में भी बहुत अधिक फायदेमंद होता है। एक कप पानी में 5 से 6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें, फिर इसे ठंडा करके दिन भर में 2 से 3 बार पिएं। इससे सर्दी, खांसी और गले में दर्द से बहुत जल्दी छुटकारा मिलता है। मेथी दाना, तुलसी की तरह मेथी दाना भी सर्दी, खांसी और गले दर्द में बहुत उपयोगी होता है। इसके इस्तेमाल से शरीर में गर्मी आती है और सर्दी पर तुरंत असर पड़ता है। एक गिलास पानी में मेथी दाने को 5 से 10 मिनट उबाल लें और फिर इसका दिन में 2 बार सेवन करें। काली मिर्च के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो कि सर्दी, जुकाम के इन्फेक्शन को तेजी से खत्म करती है। एक चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर इसका दिन में 2 से 3 बार सेवन करें। सर्दी में तेजी से सुधार आएगा। अदरक, गले के दर्द और तेज खांसी होने पर अदरक सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है। अदरक को कद्दूकस करके उसे 1 गिलास पानी में उबाल ले और फिर ठंडा हो जाने के बाद दिन में 2 बार इसका सेवन करें। ऐसा करने से यह हमें इन्फेक्शन और वायरस से दूर रखता है, साथ ही सर्दी, खांसी की प्रॉब्लम में तेजी से सुधार आता है। हल्दी, आयुर्वेद में हल्दी को शरीर के शुद्धिकरण के लिए पुराने समय से इस्तेमाल किया जाता आ रहा है। किसी भी तरह का बुखार और शरीर में दर्द को हल्दी तेजी से ठीक कर देती है। बहुत ज्यादा सर्दी और खांसी होने पर सुबह शाम हल्दी पाउडर को गर्म दूध के साथ मिलाकर इसका सेवन करें। साथ ही अगर आप चाय पीते हैं तो उसमें भी हल्दी मिलाकर पीने से गले को तुरंत राहत मिलती है। गुड़, अगर सर्दी, खांसी बहुत ज्यादा बढ़ गई हो और कई तरह के प्रयास करने पर भी फायदा नहीं मिल रहा हो तो ऐसे में गुड़ के इस्तेमाल से तुरंत राहत मिल सकती है। गुड़ और अदरक को बराबर मात्रा में पीस ले, फिर इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर इसे धीमी आंच पर गर्म कर ले। उसके बाद जब यहाँ हल्का गर्म रह जाए तब इसका सेवन करें। बुरी से बुरी खांसी, गले का दर्द और सर दर्द में इससे तुरंत राहत मिलती है। किशमिश, बारिश और ठंड के मौसम में किशमिश शरीर को गर्म बनाए रखने में बहुत फायदेमंद होती है और सर्दी, खांसी जैसी समस्या में किशमिश का सेवन करने से तुरंत लाभ मिलता है। 1 मुट्ठी किशमिश को 2 चम्मच अदरक पाउडर यानी कि सोड के साथ मिक्स करके 1 गिलास पानी में उबाल ले। उसके बाद हल्का गर्म रह जाने पर इस पानी का सेवन दिन में 2 बार करें। सर्दी, खांसी में बहुत जल्दी लाभ मिलता है। अंगूर का जूस, सूखी खांसी और गले में जलन तथा सर्दी होने पर अंगूर का जूस सुबह शाम पिएं। यह हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है और साथ ही इसका इस्तेमाल कम उम्र के बच्चे भी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में बताए गए सारे ही नुस्खों का अगर आप नियमित रूप से इस्तेमाल करते हैं तो कम समय में ही सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या से आसानी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और इसी तरह के वीडियो आगे भी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।